हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आपको फिंगरप्रिंट वाला थीम डालना बताऊंगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। इसके लिए आप सबसे पहले अपने थीम्स में जाएं और दोस्तों आप सर्च करिएगा एसवी थीम्स। देखिए ये है एसवी थीम। अभी थोड़ी देर में आएगा क्योंकि थोड़ा नेट का भी प्रॉब्लम है अभी रात के टाइम। देखिए ये आ गया ऐसी थीम। देखिए हम इस काले वाले को दबाएंगे, देखिए, और अभी वैसे होगा नहीं, मतलब अचानक अगर वर्जन हुआ तो अपने आप हो जाएगा, नहीं तो आपको जी डाउनलोड करने पड़ेगा। तो मेरे पास डाउनलोड है, तो हम इसको लागू करें। यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन आता है, देखिए लागू हो रहा है, देखिए हो चुका है। अब देखिए आप किस तरह से चलता है। देखिए देखिए